भाई अभी देखो सारा डैशबोर्ड की जो फिटिंग वो सारी खुल गई है, बीच वाला पैनल सारा खुल गया। जो पिछले दो सीटें थी फ्रंट की वो दोनों गाड़ी के अंदर से निकाल दी हैं। और अब है कूलिंग कोयल की बारी। इसके अंदर से कूलिंग कोयल निकालेंगे और कूलिंग कोयल साफ़ करेंगे। गुड मॉर्निंग फ्रेंड, वेलकम बैक टू द चैनल। फिर से एक नए दिन की शुरुआत हो चुकी है भाई। और आज हम आपको दिखाने वाले हैं भाई अपनी वर्कशॉप में मेरी खुद की गाड़ी महिंद्रा XUV 500 का AC में जो दिक्कत आई है वो हम आज ठीक करेंगे। गाड़ी की डैशबोर्ड खोल के कूलिंग कोयल साफ़ करेंगे और डैशबोर्ड से भी हल्की गाड़ी की आवाज़ आ रही थी, मेन वो प्रॉब्लम थी, उसको दूर करेंगे। डैशबोर्ड खोल के देखेंगे कि गाड़ी में दिक्कत है क्या। तो आज लेके चलते हैं आपको बाहर और दिखाते हैं कि महिंद्रा XUV का डैशबोर्ड कैसे खुलता है। हाँ भाई कुलवंत, क्या हाल चाल है, क्या कर रहा है भाई? अभी जो आप सामने देख रहे हो ना, हम XUV का पूरा डैशबोर्ड इसलिए खोल रहे हैं। इसमें भाई बहुत ही ज़्यादा आवाज़ थी, जैसी रोड साफ रोड पे भी चुर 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 की आवाज़ करती थी। और इसका मेन कारण था भाई, इसी आवाज़ के कारण मैंने ये महिंद्रा शोरूम में भी दिखाई थी, महिंद्रा की वर्कशॉप में, मगर वहाँ भी उन्होंने इसका डैशबोर्ड खुला था और उनसे भी ये आवाज़ ठीक नहीं हो पाई थी। उस टाइम मेरा जो महिंद्रा शोरूम ले जाने का मेन कारण ये था क्योंकि मेरी गाड़ी थी वारंटी में। और जब से गाड़ी की वारंटी एक्सपायर हुई है भाई, उसके बाद मैं महिंद्रा शोरूम में गाड़ी आज तक तो लेके नहीं गया, ना मेरे को कोई ऐसी जरूरत पड़ी, ना मेरी गाड़ी में एक्चुअली कोई ऐसी दिक्कत आई। आगे आएगी तो भी तो कभी देखेंगे भाई। अभी गाड़ी के अंदर आपको दिखाऊंगा, ये जो आप वायर देख रहे हैं ना इस साइड में, ये जो वायर है ये है डैश कैम की वायर। जो यहाँ पे डैश कैम लगा हुआ है ना अपना अंदर, ये देखो सामने, ये इसकी वायर है। यहाँ ऊपर से नीचे आई हुई है। यहाँ नीचे से जो पीछे वाला डैश कैम है वो देखो पीछे लगा हुआ है जो गाड़ी में। थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ, ये देखो इसमें गई हुई है वायर। और यहाँ वाला जो डैश कैम है यही सारी इसको सपोर्ट करता है, पीछे वाले डैश कैम को भी। इस तरह से गाड़ी की काफ़ी फिटिंग खुल गई है। स्टीयरिंग को लॉक कर दिया है और अभी इसका डैशबोर्ड जो है वो पीछे करेंगे भाई। अभी पूरा डैशबोर्ड जो है वो खुल चुका है। देखो ऊपर की फिटिंग सारी खुल गई है डैशबोर्ड की। अभी इसको बस बाहर निकालने वाले हैं। और हमारे तीन बंदे, तीन मैकेनिक गाड़ी के अंदर घुसे हुए हैं। लाइट भी साथ में ही, बिजली की फिटिंग देखो करके बल्ब साथ में लगा रखा है ताकि गाड़ी में डैशबोर्ड के अंदर अंधेरा ना महसूस होए। कहीं भी कोई छोटा मोटा मिनट आना वो सारी फिटिंग खुलेगी भाई। अभी देखो सारा डैशबोर्ड की जो फिटिंग वो सारी खुल गई है। बीच वाला पैनल सारा खुल गया। जो पिछले दो सीटें थी फ्रंट की वो दोनों गाड़ी के अंदर से निकाल दी हैं। और अब है कूलिंग कोयल की बारी। इसके अंदर से कूलिंग कोयल निकालेंगे और कूलिंग कोयल साफ़ करेंगे। बहुत सारी फिटिंग है भाई जो कूलिंग कोयल के लिए गाड़ी की खोलनी पड़ती है। लगभग कल का पूरा दिन लग गया इसकी फ़िटिंग खोलने में। और जो पुराना मॉडल XUV है ना, उससे ज़्यादा इसके अंदर फिटिंग है, इसकी ज़्यादा खोलनी पड़ती है। तो भाई अभी का क्या सीन है, पूरी कूलिंग कोयल आपके सामने है। पूरी कूलिंग कोयल हमने बाहर निकाल के इसको अच्छी तरह से धो दिया है। ये इसका बड़ा डिब्बा जिसके अंदर कूलिंग कोयल फिट होती है। और अभी एक बार पूरा जो डैशबोर्ड खोलने का सीन है ना भाई, वो इसलिए था, मैंने आपको पहले ही बताया कि गाड़ी में जो इतनी गंदी आवाज़ डैशबोर्ड से आती थी ना, मेन वजह थी कि वो भी बंद करनी है और साथ ही कूलिंग कोयल भी इसकी साफ करनी है। दोनों काम इकट्ठे हो जाएंगे, इसलिए पूरा डैशबोर्ड खोलना था भाई। अभी XUV गाड़ी की जो फिटिंग कर रहे हैं ना कूलिंग कोयल साफ करने के बाद, और ये इतना पोर्शन हमने गाड़ी का फिट कर दिया, बाकी अभी फिटिंग कर रहे हैं। नीचे सीटें वगैरह भी गाड़ी की बाहर ही पड़ी हैं, अभी कर रहे हैं बाकी कार्रवाई, वो भी आपको दिखा देंगे सारा। तो भाई ये भी हो गई हमारी गाड़ी की पूरी फिटिंग। गाड़ी के AC भी भाई हमने चेक कर लिया, जबरदस्त कूलिंग कर रहा है AC भी गाड़ी का। और अभी तो ट्राई मार के आए हैं, गाड़ी की कोई चुरपुर कोई आवाज़ नहीं है। और ये हमारे फोरमैन साहब जिन्होंने गाड़ी की फिटिंग की है। अभी एक बार गाड़ी वॉश कराते हैं, गाड़ी का कैसा रिस्पॉन्स रहेगा भाई वो आपको बताएंगे अगली वीडियो में। तो अब मिलेंगे आपको अगली वीडियो में जाके सीधा।